हेलो नमस्कार मित्रों, तो स्वागत है तमारू अमारी यूट्यूब चैनल में। तो मित्रों आज आपणे जई रह्या छीए पार्थ वॉटरफॉल। ते सूरत में आवेल खूब ज सरस जग्या है अने घणा बधा लोकोनुं कहेवुं एम छे के स्वर्ग जेवी जग्या है। तो आज अमारी पण इच्छा थई के चालो तो आज आपणे त्यां जईए। तो मित्रों आ जग्या सूरत थी 33 किलोमीटर आवेली है अने ते गलतेश्वर थी मात्र 2 किलोमीटर ज छे। तो चालो आपणे जईए अने मजा माणीए अने जोईए के आ जग्या केवी छे। तो मित्रों फाइनली अमे पहुंची गया छे पार्थ वॉटरफॉल अने अमे तमाम लोग अहींया पहुंची गया छे। आगळ जईने खबर पड़े के वॉटरफॉल केवुं छे। तो चालो अमे तमने बतावी दईए। जोई रह्या छो तमे बधा लोको के आ बधाय पहुंची गया छे। तो मित्रों जो अमे आवी गया छीए पार्थ वॉटरफॉल में अने तमे पाछो जोई रह्या छो के खूब सरस जग्या छे। अहींया जेवुं धार्युं हतुं एनाथी पण घणुं सारुं छे। तो चालो आपणे जईए अने नाश्युं। तो फोर व्हील मांथी जे तमाम वस्तु खावा पीवानी छे आपणे लईने त्यां जईए अने त्यारबाद आपणे पहेला खाशुं अने त्यारबाद नाश्युं। બધા લોકો તૈયાર થઈ જશે નાવા માટે। તો હવે બધા લોકો જાય છે નાવા। તો હાલો તમે તમને ફાઇનલી પાર્થ વોટરફોલ બતાવી દઈએ। मस्त जग्या है जेवुं धारू नहोतुं एनाथी सारुं छे। तमे जोई शको छो अहींया अमे अमारी फूल फेमिली साथे अहींया आव्या छीए। तो मित्रों आ जग्या पर तमे नाना बाळको ने तमारी फेमिली साथे आवी शको छो। अहींया कोई पण लोकोने डरवानी जरूर नथी, कारण के अहींया पाणी पण थोडुं ओछुं छे अने नावानी मजा आवे एम पण छे। तो मित्रों तमारे पण एकवार अहींया आववुं जोईए। तो जोवो अमारो आ विडियो।
પહેલા ભાઈ તમને નાવાની કેક મજા આવે છે? બહુ મજા આવે છે નાવાનો. તો મિત્રો અમે તમામ લોકોએ ખૂબ મોજ કરી છે. શું કેવું છે? અને હવે અમે જાશું ઘર તરફ. તો મિત્રો તમે પણ આવો ક્યારેક અહીંયા પાર્થ વોટરફોલમાં અને મજા માણો. તો હવે અમે જઈએ ઘરે. તો અમારી ચેનલને લાઈક કરો, શેર કરો અને ચેનલને સબસ્ક્રાઇબ